बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई एम सरदार नासिर महमूद फ्रॉम ICB G63 इस्लामाबाद विद द फोर्थ लेक्चर ऑफ द क्लास 7 ऑफ हिस्ट्री। ये हमारा फोर्थ लेक्चर है और ये वीक 2 के लिए है। जो करंट वीक है इसके तीनों लेक्चर जो है इससे पहले मैं अपलोड कर चुका हूँ और ये लेक्चर नंबर 4 है फॉर सेकंड वीक। बिफोर गोइंग टू स्टार्ट द करंट टॉपिक आई विल रिव्यू a brief recalling of the previous lesson. Our previous topic was effects of the fall of the Roman Empire. We have learned that the fall of the Roman Empire had great impact on Europe. It destroyed the infrastructure of the whole empire. But one institution, Roman Catholic institution, remained intact, and it not only remained intact, but it got more strong. In the East, the Byzantine Empire and Orthodox Church was established. During the fall of the Roman Empire, it witnessed in declining advancement in learning, knowledge, philosophy, art, and architecture as well. Many small tribal kingdoms emerged in the area of Roman Empire, and their number was more than 100. With the downfall of the Roman Empire, the Latin language, which was the official language of Romans, was also saw its decline. And then the feudalism started in the area of Roman Empire and Europe. This was the beginning of the medieval age and end of the ancient age. Today's topic, feudalism and feudal hierarchy. Iska text aapke page 14, aapki book ke page 14 aur 15 ke upar maujood hai. I am going to read it out. Feudalism. Feudalism or feudal system arose in the Western Europe after the collapse of the Roman Empire. Nearly everyone lived in small town or villages. The means of communication were very poor, except for a few roads and earth tracks. Feudalism helped people to create an order in a chaotic and politically disintegrated society of the Western Europe. The feudal hierarchy. During the medieval age, feudal system emerged as a social and political organization of the society. The system looked like a pyramid in which the king, church, lord and peasant were connected together by their mutual obligation. The hierarchy seems to rule the kingdom administratively. There are some difficult words and their meaning. First one is collapse. Collapse means suddenly fall down. Here is the collapse. Kisi cheez ka achanak se gir jana. Chaotic. A state of confusion or disorder. Abtari ka hal. Siyasi या सोसाइटी में बेयकीनी की कैफियत को क्योटिक कहते हैं।
डिसइंटेग्रेट ब्रेकअप इंटू पीसीज, किसी चीज का पीसीज में पार्ट्स में डिवाइड हो जाना, जिस तरह यहां पर जिक्र है, यहां मेंशन किया गया है कि रोमन एम्पायर जो थी वो डिसइंटीग्रेट हो गई। हेरोकी, सेट अप नेटवर्क स्ट्रक्चर, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का या किसी सिस्टम का जो रैंक वाइज, स्टेटस वाइज, पोजीशन वाइज सिस्टम होता है उसको हायरार्की कहते हैं। ऑब्लिगेशन, रिस्पॉन्सिबिलिटी, पिरामिड्स आर ट्रायंगुलर लाइक शेप, ये आगे चलकर मैं अभी दिखाता हूं नेक्स्ट स्लाइड में आपको। इमर्ज, मूव आउट, सामने आना, उभरना, दिखाई देना। ओके स्टूडेंट्स, हमने दो हेडिंग जो है, सब हेडिंग फ्यूडलिज्म और द फ्यूडल हायरार्की, ये दो हमने रीड आउट किए, ये इसके वर्ड्स मीनिंग है। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। द थ्री मेन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फ्यूडलिज्म आर एज फॉलो, फ्यूडलिज्म की तीन कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सी हैं? पॉलिटिकल, इट वॉज बिलीव दैट द किंग हेल्ड एब्सोल्यूट पावर, एब्सोल्यूट कंप्लीट, मुतलकुल अनानियत। द कैथोलिक चर्च हैड सिग्निफिकेंट इंफ्लुएंस इन द गवर्नमेंट अफेयर्स, इकोनॉमिक, पीपल हैड स्पेसिफिक जॉब टू डू फॉर होल ऑफ देयर लाइव्स, सोशल, देयर वॉज अ hierarchical structure that made up the feudal pyramids, some people were more important than other, and this is pyramid jis tarah Egypt mein old structure bane hue hain wo is shape ke bane hue hain, pyramids ki shape mein. Cheops ka jo pyramids hai वो सबसे बड़ा है और सबसे इम्पोर्टेंट है, जिसकी गजा के इलाके में जिसकी हाइट जो है वो 480 फीट है। तो पिरामिड्स ये है, इस पिरामिड्स में मिडिवल सोशल स्ट्रक्चर को डिस्क्राइब किया गया है कि फ्यूडलिज्म में, यूरोप में मेडिवल एज में सोसाइटी का क्या स्ट्रक्चर था। वर्ल्डली रूलर, एम्पायर और किंग, ये सबसे ऊपर हैं, ये आप देख सकते हैं। फिर उनसे नीचे और बाकी से ऊपर वर्ल्डली नोबिलिटी, प्रिंस, ड्यूक और नाइट, उससे नीचे मर्चेंट, क्रॉफ्टमैन, फ्री पेजेंट और आखिर में सर्फ। अगर इसी को रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से इस पिरामिड में डिस्कस किया जाए तो क्योंकि रिलीजन मिडिवल एज का बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर था यूरोप में, इस वजह से जो सियासी पॉलिटिकल पावर थे वो वर्ल्डली रूलर के साथ साथ रिलीजियस रूलर जो पोप था वो भी यूज करता था, और बाज़ औक़ात ही हिमसेल्फ पोप यूज टू अपॉइंट द रूलर, इतना उसका इन्फ्लुएंस था। रिलीजियस रूलर पोप कहलाता था और पोप जो है वो टॉप पर था। रिलीजियस नोबेलिटी जो थी वो कार्डिनल थी, NAL है ये, ठीक है, CARDINAL। आर्च बिशप थे, बिशप थे, प्रिस्ट थे और मंक थे, और लास्ट में बिलीवर्स थे, कॉमन बिलीवर्स। ये इस तरह का सोशल स्ट्रक्चर जो था वो ब्रिटिश, सॉरी, वो
रोमन एम्पायर के कोलैप्स के बाद रेनेसांस के आने तक और इंडस्ट्रियलाइजेशन के यूरोप में आने तक ये फ्यूडलिज्म से का सोशल और पॉलिटिकल स्ट्रक्चर यूरोप में चलता रहा। आप देख सकते हैं कि एम्पायर जो था उसके लिए स्पेस बहुत कम है, रिलीजियस रूलर के लिए भी इस पिरामिड में स्पेस बहुत कम है। जहर है वो एक ही था, एक रियासत का, एक स्टेट का, एक दो 300 रियासतें होंगी तो 200-300 ही रूलर होंगे। फिर वर्ल्डली जो नोबल पर्सन थे जिनको मुख्तलिफ टाइटल दिए जाते थे उनका इस पिरामिड्स में स्पेस थोड़ी सी उससे ज्यादा है। मर्चेंट की, क्राफ्टमैन की और फ्री पेजेंट जो ऐसे किसान जो काम करते थे लेकिन मजारे नहीं थे फ्यूडलिज्म के उस सिस्टम है में, वो यहाँ पर जो है वो उनके लिए स्पेस थोड़ी सी ज्यादा है। और सबसे ज्यादा वो मजारे या सर्व थे जो विदाउट एनी वेजेस काम करते थे। ये मैं नेक्स्ट स्लाइड में इसको जरा क्लियर करूंगा। इसी तरीके से रिलीजियस रूलर पोप ये एक ही था, जो कार्डिनल थे, आर्च बिशप थे, आर्च बिशप जो है बिशप का लीडर होता था टॉप पर, वो दूसरे नंबर पर, इनके लिए स्पेस भी थोड़ी सी ज्यादा है। प्रीस्ट और मॉन्क्स जो थे उसके लिए स्पेस उनसे ज्यादा है, और सबसे ज्यादा बिलीवर्स थे। तो इस सारे मेडिवल सोशल स्ट्रक्चर में आप ये देख सकते हैं कि ये सर्व और बिलीवर्स ये बॉटम पर थे, मोस्ट एक्सप्लॉयटेड क्लासेस थे ये। ओके, ये मैं इसमें से एक दो वर्ड्स के मीनिंग जो है वो आपको यहाँ शेयर कर देता हूँ। ड्यूक और ये दीज वर द टाइटल, द टाइटल और नोबल पर्सन। ओके, देन नाइट, नाइट्स जो थे वो अ स्पेशल रैंक सोल्जर, सर्फ जो थे वो प्रेजेंट थे, मॉन्क्स monks and monks male and nuns जो थी वो फीमेल थी। ये ड्यूक और अर्ल जो थे ये नोबल टाइटल थे नोबल पर्सन के लिए। आज भी आप देखें कि यूके का जो हैरी प्रिंस है वो भी ड्यूक है, ड्यूक के साथ वो उसकी प्लेस का जिस जगह का वो ड्यूक होता है वो भी शामिल कर दिया जाता है।
और फीमेल के लिए डचेस का वर्ड यूज होता है, नाइट स्पेशल सोल्जर। ओके स्टूडेंट, मेन पॉइंट टू बी डिस्कस्ड, व्हाट इज फ्यूडलिज्म। जो टॉपिक हमने पढ़ा है उससे हमने असरटेन किया है, वी हैव कम टू नो दैट फ्यूडलिज्म इज अ पॉलिटिकल सिस्टम। ये एक सियासी निजाम है, इसमें सब कुछ हाथ में होता है रूलर के। एक शख्स जो रूलर है वो किसी आर्मी के साथ किसी इलाके को ऑक्यूपाई करता है, वहां पर अपनी गवर्नमेंट कायम करता है, तो वो ये समझता है कि इस एरिया की जितनी भी लैंड है वो मैंने चूंकि कंकर की है, ऑक्यूपाई की है, लिहाजा वो मेरी है। अब वो करता ये है कि चंद इन्फ्लुएंशियल लोगों को बड़ी बड़ी लैंड्स गिफ्ट कर देता है जो हजारों एकड़ के ऊपर मुश्तमिल होती है, एक एकड़ 8 कनाल का होता है। वो लोग फ्यूडल लॉर्ड कहलाते हैं। अब उसके बदले में वो अपने रूलर को टैक्स भी देते हैं और आर्मी के लिए सर्विसेज भी प्रोवाइड करते हैं। तो मेडिवल एज का जो थी उसमें वॉरफेयर, बैटल्स, वॉर परमानेंटली कॉन्स्टेंटली हो रही थी, तो इस वजह से आर्मी की सर्विस जो था, तो आर्मी के लिए सर्विस प्रोवाइड करना, ये फ्यूडल लॉर्ड का बहुत इम्पोर्टेंट टास्क था। अब उससे नीचे क्योंकि एक फ्यूडल लॉर्ड जो है उसके पास हजारों एकड़ या उससे भी ज्यादा जमीन हो सकती थी, अब वो उस जमीन का मालिक तसव्वुर किया जाता था। अब उस जमीन को वो वहां पर अपने सर्वेंट रख लेता था जिनको सर्फ कहते थे, पेजेंट जो काम करते थे, और पेजेंट को सर्फ को प्रोडक्शन का कुछ हिस्सा जो है वो दे दिया जाता था। कुछ हिस्से से मुराद ये है कि जिससे उनकी रोजमर्रा की जो एक्सपेंडिचर थे वो बमुश्किल मीट होते थे। इस तरह ये सिस्टम लगभग 1000 से भी ज्यादा अरसा यूरोप में इसने अपनी जड़ें जो है वो मजबूत रखी। ये सिस्टम यूरोप से स्टार्ट हुआ, रोमन एम्पायर के कोलैप्स के बाद शुरू हुआ, और डॉक्टर मुबारक अली ने अपनी बुक में बड़ा जबरदस्त सेंटेंस लिखा है कि दुनिया का कोई भी सिस्टम बगैर जरूरत के वजूद में नहीं आता। फ्यूडलिज्म भी एक जरूरत के तहत वजूद में आया। यूरोप में तो उसकी इंडस्ट्रियलाइजेशन, कैपिटल, डेमोक्रेसी के कंसेप्ट आने के बाद यूरोप में इसका खात्मा हो गया, लेकिन हमारे यहाँ जो फ्यूडलिज्म शुरू हुआ था वो अब भी बरकरार है। इसके लिए रिफॉर्म्स करने की कोशिश की गई, लेकिन वो रिफॉर्म्स अयूब खान के दौर में, जुल्फकार अली भुट्टो के पीरियड में, लेकिन वो रिफॉर्म भी नाकाम रही। व्हाट इज फ्यूडल हायरार्की? फ्यूडल हायरार्की क्या है? तो फ्यूडल हायरार्की यही है जो आपने पिरामिड्स में देखी है कि टॉप पर रूलर है या पोप है, फिर नीचे ड्यूक्स, प्रिंस और नोबल पर्सन है, मर्चेंट हैं, क्रॉसमैन है, फ्री प्रेजेंट हैं, और फिर आखिर में सर्व्स हैं।
जो नॉन रिलीजियस किस्म की स्टेट है, जरूरी नहीं कि वहां पर ये राइट वाला जो है ये फैक्टर भी मौजूद हो, लेकिन ये फैक्टर जो है और ये रैंकिंग, ये हायरार्की जो है ये यहां पर मौजूद हो। व्हाई अ पिरामिड्स और ट्राइंगल इज बेटर टू डिपिक्ट फ्यूडलिज्म, व्हाई? फ्यूडलिज्म को डिपिक्ट करने के लिए, इसको जानने के लिए हम कोई स्केयर बना लें, कोई ट्रायंगुलर शेप ना हो इस तरह की, कोई रेक्टेंगल बना लें, इसको पिरामिड्स में हम क्यों जो है वो समझाने की कोशिश करते हैं, इसको पिरामिड में जाहिर क्यों करते हैं? उसकी रीजन ये है कि एक तो इससे ये आसानी होती है कि टॉप और बॉटम का जो है हमें पता चल जाता है, हु इज ऑन द टॉप, हु इज ऑन द बॉटम, एंड सेकेंडली उनका नंबर भी पता चल जाता है कि इनकी स्ट्रेंथ कितनी है, इसकी कितनी है, इसकी स्ट्रेंथ की रेशियो में जो है वो मालूम हो जाती है। लिहाजा देयरफॉर अ पिरामिड इज बेटर टू डिस्क्राइब और डिपिक्ट अ फ्यूडल सिस्टम। ओके स्टूडेंट्स, ये फ्यूडलिज्म जो है इसकी आर्टिस्टिक इलस्ट्रेशन जो की गई है इन दो पिक्स में, आप ये वाली पिक देख रहे हैं कि ये सर्फ जो है ये काम कर रहे हैं और बोथ लेडीज एंड जेंट्स किसी फील्ड में काम कर रहे हैं और पीछे इनका मास्टर खड़ा है, उसके हाथ में स्टिक है या कोई और चीज है और ये इनको डिक्टेट कर रहा है। ये आप देखें कि एक पर्सन है जो सर्फ है और ये फ्यूडलिज्म की जो चेन्स हैं उनमें जकड़ा हुआ है। ये एक आर्टिस्ट है, इनको हमारे सामने डिपिक्ट किया है। लेक्चर नंबर 4 की एक्टिविटीज जो है स्टूडेंट्स के लिए पेज 14 और 15 आपने रीड आउट करने हैं, रीडिंग करनी है और उनको अंडरस्टैंड करना है। ड्रॉ लेबल एंड लर्न द पिरामिड्स ऑफ मेडिवल सोशल स्ट्रक्चर एट पेज 15। पेज 15 का जो सोशल स्ट्रक्चर का मैप बना हुआ है, इलस्ट्रेशन बनी हुई है, उसको आपने ड्रॉ करना है, उसको लेबलिंग करनी है और लर्न करना है। और फ्यूडलिज्म और फ्यूडल हायरार्की के हवाले से जो एक्सरसाइज में क्वेश्चन है वो करना है। ICB के YouTube चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और उसके साथ कनेक्ट रहें। हमारा ICB का जो ऑनलाइन टीचिंग और लर्निंग सिस्टम है उसको समझने की कोशिश करें। इसके लिए पोस्ट जो है हमने ICB के जो फेसबुक का पेज है उसके ऊपर लगा दिए और सारे लिंक शेयर कर दिए हैं। आपने वेबसाइट से अपना सिलेबस, इसके अलावा फर्स्ट टर्म का सिलेबस ब्रेकअप, समर वेकेशन होमवर्क और ऑनलाइन सोर्सेज जो हैं उनकी लिस्ट आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। फिर लेक्चर जो ICB के प्रोफेसर ने प्रिपेयर किए हैं आपके लिए, वो आप ICB के YouTube चैनल से डाउनलोड और एक्सेस कर सकते हैं और सिलेबस अपना सामने रखें और लेक्चर सुने और उसके मुताबिक अपनी तैयारी करें, अपनी शॉर्ट कमिंग्स पूरी करें। ICB के फेसबुक पेज के साथ कनेक्ट रहें, हम वहां पर अपडेट जो है वो शेयर करते रहते हैं। ओके स्टूडेंट्स, स्टे होम, स्टे सेफ। अल्लाह हाफिज़।